Hello student, today we'll discuss class 11 subject English chapter number 1 from Hornbill, and the name of the chapter is The Portrait of a Lady, and it has been written by Khushwant Singh, and he is a very prominent writer of 21st century, 20th century and 21st century. And before starting this chapter, something about the writer. The writer Khushwant Singh got birth on 2nd February 1915, and he died on 20th March 2014, and his age at the time of the death was 99 years. And he got his education from Government College Lahore and Government College, and then he completed his degree from Lahore College. Okay, then he completed his LLB from King College, London, and he served as a member of parliament in 1980 to 1986. In 1974, he got Padma Bhushan, and in 2007, he got Padma Vibhushan Award, the second highest award of India. So, here, student, now we'll discuss about the chapter. The chapter is The Portrait of the Lady. Okay, student, the portrait of the lady, as I have written in front of you, portrait means photo, picture of a lady, ek lady ke picture. To Khushwant Singh yeh kiske picture batana cha rahe hain? Basically, yeh toh chapter hai, yeh ek memoir hai, M-E-M-O-I-R, memoir. Memoir kisi kehti hai, jaysi ki hum log different devices use karte hain, literature mein the same is here, that is, memoir means the story which is based on memory, and basically it is also an autobiographical chapter in which you will find the relationship of a beautiful relationship of Khushwant Singh with his granddaughter, and whose portrait is there. This portrait is a lady, and that lady is the grandmother of Khushwant Singh. Okay, so we shall start the chapter now. We'll discuss. So, my grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman. She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. People said that she had once been young and pretty and had even had a husband, but that was hard to believe. My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. He wore a big turban and a loose fitting clothes. His long white beard covered the best part of the chest, and he looked at least 100 years old. He didn't look the sort of person who would have a wife or children. So what happens? Khushwant Singh humko ye bata rahe hain ki yahan par apni dadi maa ke bare mein ki meri dadi maa ka face bhi kaisa tha, dusron ki dadi maa ki tarah, jaise dusron ki dadi maa hoti hain, old hoti hain, aur wo wrinkled face liye hue thi. Wrinkled face means full of creases, and for the 20 years that I had known her, kyunki main unko pichle 20 saalon se janta hu, aur log kehte hain ki kabhi meri dadi bahut khoobsurat hua karti thi, aur unke ek husband bhi tha, lekin mujhe dekhkar hi bahut hi vishwas karna bada hard lagta hai. Kyun? Kyunki hamare ghar mein, hamare yahan jo ek room hai, us room mein kya bana hua hai, ek प्लेस है जिसे मेंटल पीस के नाम से जाता है, और मेंटल पीस किसे कहते हैं? मेंटल पीस उस प्लेस को कहते हैं जहाँ पर नीचे फायर लगाई जाती है सर्दियों में, और उसके बाद ऊपर इस तरीके का एक प्लेटफॉर्म बना हुआ होता है. दिस इज कॉल्ड द मेंटल पीस. और इस मेंटल पीस के ऊपर यहाँ पर एक बड़ी सी फोटो लगी हुई है. किसकी लगी हुई है? हमारे खुशवंत सिंह के दादाजी की, यानी कि जो उसकी दादी है उनके हस्बैंड की, और वो व्हाइट बियर्ड में है. अब वो उन्होंने व्हाइट बियर्ड है मीन्स उनके जो दादाजी है वो इतने ओल्ड उस फोटो में दिखाई दे रहे हैं कि हमारे जो खुशवंत सिंह है उनको ये विश्वास करना बड़ा मुश्किल लग जाता है कि ये मेरे दादाजी है, क्योंकि उसे फोटो में ही ऐसा लगता है कि जैसे कि वो बहुत ओल्ड आदमी है. ओके, आई थिंक क्लियर टू यू एवरीवन. एंड हु वुड हैव ए वाइफ और चिल्ड्रन. और मुझे देख के लगता भी नहीं कि कभी उनके वाइफ भी थी, उनके बच्चे भी थे. दे लुक्ड एज इफ ही कुड ओनली हैव लॉट्स ऑफ ग्रैंडचिल्ड्रन. और वो सोचते हैं कि मुझे तो ऐसा लगता है, और खुशवंत सिंह ये सोच रहे हैं कि मेरे दादाजी बहुत बूढ़े थे, और उस समय भी उनके बहुत सारे और बहुत सारे बच्चे हुआ करते थे, शायद होंगे ग्रैंड चिल्ड्रन होंगे. एज फॉर माई ग्रैंड मदर्स, एज फॉर माई
grandmother being young and pretty, जबकि वो अपनी दादी को बहुत खूबसूरत मानता है, और खूबसूरत इसलिए नहीं मानता, हालांकि उसने जब अपनी दादी को देखा है, वो दादी उसकी बहुत बुरी है, लेकिन the thought was almost revolting, लेकिन ये विचार हमेशा उसके साथ revolting means disgusting कर रहा है, she often told us of the games she used to play as a child, अब वो यहाँ पर अपना first phase of life बता रहे हैं, देखिए इस chapter में हमारी पूरी कहानी को तीन phase में divide किया गया, हमारा first phase start हो जाता है, when Khushwant Singh was a child, and that time when he was spending his beautiful moment, his beautiful time, and he was spending leisurely with his granny or with his grandmother. And then what happened? It happens also, children, when we are with our grandparents. So what happened? Different kind of activities we are performing. They love us, and definitely we also love them. In comparison of our parents, definitely I would like to tell you, in comparison of our parents, we love our grandparents more. And then what happened? अब वो बता रहे हैं कि उनकी दादी उनको क्या क्या कराया करती थी. She often told us of games she used to play as a child that seems quite absurd and undignified on her part, and we treated it like the fables of the prophet she used to tell us. वो मैं बहुत सारे बच्चों के खेल से दिखाती थी और खुद भी बच्चों की तरह खेलती थी जैसे कि बच्चे खेला करते हैं. और that seemed quite absurd, कभी कभी बिल्कुल funny लगता था, and undignified on her part, and we treated it, लेकिन हम उनको इसी तरीके से treat किया करते थे, और वो हमें छोटी छोटी fables सुनाया करती थी. fables कहते हैं moral stories को, of the prophets, पैगंबरों की, साधु महात्माओं की, संतों की, she used to tell us, और वो हमें उन्हें सुनाया करती थी. prophets कहते हैं religious teacher को. and she had always been short and fat and slightly bent. वो बता रहे हैं कि जब वो बच्चे थे, first phase में बता रहे हैं, उन्होंने हमेशा अपनी दादी को झुका हुआ देखा है, bent देखा है, and fat, थोड़ा fat देखा है इनके ऊपर, and slightly bent, and her face was in the criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. और उनके चेहरे पर बहुत सारी झुर्रियाँ, कभी यहाँ है, कभी यहाँ है. So now we were certain she had always been as we had known her. ऐसा लगता है जैसे न जाने कब से मैं उन्हें जानता हूँ. Also terribly old that she could not have grown older and had stayed at the same age for 20 years. और क्या है कि मतलब मैं उन्हें पिछले 20 सालों से ऐसे ही देखता चला रहा हूँ और वो उसी तरीके से हैं. She could never have been pretty. और मैं सोचता हूँ जब उनकी फेस की लकीरों को, यानी कि उनके रिंकल फेस को देखता हूँ, तो मुझे लगता है अच्छा मेरी दादी भी कभी सुंदर हो सकती है. आई डोंट नो, लेकिन बट शी वॉज ऑलवेज ब्यूटिफुल. लेकिन क्योंकि एक बच्चे के लिए उसकी दादी या उसकी बच्चे एक बच्चे के लिए उसकी मदर हमेशा से ब्यूटिफुल होती है, इसलिए वो हमेशा ये एक्सेप्ट करता है कि यस उसकी ग्रैनी जो है वो बहुत ब्यूटिफुल है, बहुत सुंदर है. शी होबर्ड, अब वो शी होबर्ड कौन करती है? होबर्ड है अ मोमेंट of दादी, यानी a moment of granny. So she hobbled. Hobbled का मीनिंग है unsteady step, क्योंकि वो बूढ़ी हो चुकी हैं और उनसे ठीक से चला नहीं जाता है, इसलिए वो कुछ hobbled करती हुई चलती हैं, या आप इसे कह सकते हैं walked in an awkward way. ठीक है, she walked in an awkward way. And then what happened about the house in a spotless white? उनकी जो dress है जो वो पहनती हैं वो कैसी है? वो स्पॉटलेस व्हाइट है, विद वन हैंड रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट टू बैलेंस हर स्टूप, और एक हाथ से वो अपने को इस तरीके से बैलेंस करते हुए वो चलती हैं, स्टूप करती हैं, बेंड करती हैं, एंड देन टेलिंग द बीड्स ऑफ हर रोजरी, और एक हाथ में उनकी मैं क्या रहती है? रोजरी, यानी कि माला रहती है. किसकी? हम लोग तुलसी की माला जिसे कहते हैं. एंड हर सिल्वर लॉक्स वर स्कैटर्ड अनटाइडली and over her pale puckered face and her lips constantly moved inaudible prayer. Yes, she was beautiful. She was like the winter landscape in the mountain, an expanse of pure white serenity, breathing peace and contentment. And उसके बाद वो बताती हैं कि उनकी दादी हमेशा थोड़ा सा स्टूप करके चलती हैं, अपने हाथ को थोड़ा सा झुका के रखती हैं वो, एंड साथ ही साथ उनके एक हाथ में माला रहती है और वो माला को जपती रहती हैं, चांटिंग करती रहती हैं. उनकी सिल्वर लॉक, क्योंकि उनके बाल सफेद हो चुके हैं तो सिल्वर लॉक कहा गया है, वो अनटाइडी सी उनके ऊपर बिखरी रहती है. ओवर हर पेल पकड़ फेस, पकड़ का मीनिंग है यहाँ पर रिंकल्ड फेस के लिए आया है, पकड़ मीन्स रिंकल्ड. हर लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव, और लगातार उनकी प्रेयर चलती रहती है. हमने अपनी डे टू डे लाइफ में देखा है कि हमारे जितने भी एल्डर वन हैं, हमारे घरों में जो सीनियर सिटीजंस में आते हैं, डेफिनेटली दे आर ऑलवेज बिजी इन चैंटिंग ऑफ गॉड. समटाइम दे आर सिंगिंग द सॉन्ग्स इन द एप्रिशिएशन ऑफ द गॉड, समटाइम दे आर चैंटिंग द मंत्र, डिफरेंट काइंड ऑफ मंत्रास. सो इट हैज बीन ओवर देयर. सो ही सेइंग दैट शी वाज लाइक द विंटर लैंडस्केप. तो उसे किसको? यानी कि हमारे खुशवंत सिंह को, जब वो छोटा था, यानी फर्स्ट फेज ऑफ लाइफ बता रहे हैं कि उन्हें दादी कैसी लगती थी, उन्हें उनकी ग्रैनी ऐसी लगती थी
जैसे एक लैंडस्केप हो माउंटेन में फुल ऑफ प्योर वाइट सीरेनिटी. वाइट सीरेनिटी का मीनिंग है द स्टेट ऑफ बीइंग पीसफुल एंड ब्रीथिंग पीस एंड कंटेंटमेंट. और उनके चेहरे पर हमेशा एक शांति थी, एक कंटेंटमेंट था, एक सेटिस्फेक्शन था, एक संतोष था, एक रिलैक्स था. किसके चेहरे के ऊपर? दादी के, यानी कि ग्रैंड के. सो माय ग्रैंड मदर एंड आई वर गुड फ्रेंड्स. माय पेरेंट्स लेफ्ट मी विद हर व्हेन दे वेंट टू लिव इन द सिटी एंड वी वर कांस्टेंटली टुगेदर. शी यूज्ड टू वेक मी अप इन द मॉर्निंग एंड गेट मी रेडी फॉर द स्कूल. शी सेड हर मॉर्निंग प्रेयर इन ए मोनोटोनस. मोनोटोनस मींस डल एंड boring voice, dull and boring, and sing song while she bathed in the dress me and I hope that I would listen and get to know it by heart. I listened because I loved her voice. अब वो आगे बता रहे हैं क्या हुआ कि जब first phase चल रहा है अभी उसकी life का, तो क्या होता है कि उसके father को अपना business करना है और अपने business के purpose से जो उसके father हैं वो city में जाकर settle हो जाते हैं. अभी ये लोग गांव में रह रहे थे but अभी उसके father business के लिए settle होने के लिए गांव से शहर चले जाते हैं. क्योंकि हम सभी भी जानते हैं जब कोई नया business settle करते हैं तो पूरी फैमिली को लेकर नहीं जाते हैं, बल्कि फैमिली से कोई 1 या 2% जाकर पहले वहां सेटल होता है. जब चीजें ठीक हो जाती हैं एंड दैट टाइम द पर्सन फील ओके इट्स ओके नाउ द होल फैमिली ही और शी कैरीज टू दैट पर्टिकुलर स्पेस और प्लेस. सो व्हाट हैपन ऐसे ही उसके फादर के साथ होता है. जो फादर होते हैं वो शहर चले जाते हैं, उसके पास उसकी मदर भी चली जाती हैं उनको असेस करने के लिए. बस रह जाती हैं उसकी दादी और वो दादी के साथ में रहता है. वो सुबह सुबह उसको जल्दी जल्दी उठाती हैं, उठाने के बाद में वो उसको नहलाती हैं, उसके लिए खाना बनाती हैं. खाना स्पेशली नहीं बनाती हैं, खाने तो उनको रात में ही वो बना के रख देती हैं क्योंकि वो काफ़ी बूढ़ी है और सुबह सुबह शायद उनके लिए खाना बनाना वो पॉसिबल नहीं है. वो उसको ड्रेसअप करती हैं, देन उसके बाद में वो लगातार इन ऑडिएबल वॉइस में, यानी कि एक तरीके से इनऑडिएबल भी कह सकते हैं, ऑडिएबल भी कह सकते हैं क्योंकि खुशवंत सिंह को उनकी आवाज़ सुनाई देती है. तो कहती हैं कि लगातार वो कुछ ना कुछ चांटिंग करती रहती है, कुछ ना कुछ गीत सुनाती रहती हैं, वो कुछ ना कुछ भजन गाती रहती हैं, वो कुछ ना कुछ मंत्र गाती रहती हैं. तो खुशवंत सिंह कहते हैं कि मुझे उनकी जो मंत्र थे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि मैं छोटा बच्चा ऑब्वियसली होता भी है. हालांकि बहुत सारे बच्चे इंटरेस्टेड भी होते हैं अपनी दादी अपनी मदर की कही गई बात को जो लगातार बार बार रिपीट हो रही होती है उसको वो लर्न कर लेते हैं, और बहुत से बच्चे को इंटरेस्ट भी नहीं होता. खुशवंत सिंह हमारे उनमें से एक थे जिन्हें कोई इंटरेस्ट उनके उस भजन में नहीं था, लेकिन चूंकि उन्हें अपनी ग्रैनी की आवाज उनकी ग्रैंड मदर की आवाज उनको बहुत अच्छी लगती थी इसलिए उस आवाज को बहुत सुनते रहते थे. और उसके बाद में क्या होता था, वो देन शी वुड फेच माय वुडन स्लेट व्हिच शी हैड ऑलरेडी वॉश्ड एंड प्लास्टर्ड विद व्हाइट विद येलो चॉक. येलो चॉक किसके लिए कहा गया है? स्पेशल काइंड ऑफ चॉक के लिए कहा गया है जिसे हम हिंदी में मुल्तानी मिट्टी भी कहते हैं. वो उससे क्या करती थी? अच्छा, यहाँ पर वो बता रहे हैं कि उनके पास उस समय, क्योंकि हम बात कर रहे हैं 1915 की, यानी कि 1915 की हम बात कर रहे हैं 1920 की, शायद 20 या 25 में वो स्कूल जाने के काबिल थे और वो जाते थे स्कूल. तो उस समय हमारे पास प्रॉपर फैसिलिटीज नहीं हुआ करती थी जैसे आज के बच्चे स्कूल जाते हैं और उनके पास प्रॉपर बुक्स होती हैं, नोटबुक्स होती हैं, वर्कशीट्स होती हैं, हैंड आउट होती हैं और उनकी मदद से वो क्या करते हैं, उनको अपना वो लिखना सीखते हैं और अपनी राइटिंग और अपनी रीडिंग पर कमांड करते हैं. बट दैट टाइम उस समय प्रॉपर चीजें नहीं हुआ करती थी, बल्कि वुडन उनके पास स्लेट हुआ करती थी जिसे हम तख्ती बोलते हैं, और वुडन स्लेट के ऊपर येलो चॉक से मिट्टी से उसको कवर किया जाता था, उसको पेस्ट किया जाता था उसके ऊपर. देन उसके बाद अ टिनी अर्दन इन पॉट एंड अ रेड पेन टाई देम. उसके बाद रेड पेन की इंक से टाई देम ऑन इन बंडल एंड हैंड इट टू मी. वो मुझे दे दिया करती थी रेड पेन का बंडल बनाकर, कहती थी जाओ स्कूल में और स्कूल में जाकर इस पर पढ़ना. आफ्टर ब्रेकफास्ट ऑफ सिक्स डे चपाती विद अ लिटिल बटर एंड शुगर स्प्रेड ऑन. जब उनका ब्रेकफास्ट कैसा होता था ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, क्योंकि ये क्वेश्चन अराइज होते हैं आपके एग्जाम में कि वो क्या खाते थे सुबह, उनका ब्रेकफास्ट क्या था. तो सुबह उनका ब्रेकफास्ट था स्टेल चपाती, यानी बासी चपातियां, रात की चपातियां होती थी, दादी सेक नहीं सकती थी सुबह का समय, इसलिए रात को सेक कर रख दिया करती थी, बनाकर रख दिया करती थी, और वो उनमें से एक चपाती पर बटर और शुगर लगाकर उनको एज ए ब्रेकफास्ट दे दिया जाता था. एंड शी कैरीड सेवरल स्टेल चपातीज विद हर फॉर द विलेज डॉग. और इसके साथ साथ वो सेवरल चपातीज, बहुत सारी चपातियां कौन ले जाती थी? दादी ले जाती थी, क्योंकि वो स्ट्रीट डॉग्स को भी खिलाती थी. क्योंकि बच्चों आप जानते होंगे हमारे यहाँ पर एक प्रॉपर वे है
जो एक इंडियन कल्चर है उसमें कि यहाँ पर सभी के लिए खाना हम लोग बनाते हैं, अपने स्वयं खुद के लिए तो बनाते ही बनाते हैं, वी ऑल्सो टेक केयर ऑफ द अदर एनिमल्स एंड बर्ड्स एंड द क्रीचर्स ऑफ दिस प्लैनेट सो दैट दे कैन ऑल्सो गेट द बेनिफिट ऑफ ह्यूमन बींग्स. सो द सेम कस्टम वी आर फाइंडिंग ओवर हियर दैट हिज ग्रैनी और हिज दादी और हिज ग्रैंड मदर शी वाज प्रिपेयरिंग she was preparing the chapati in the evening and in the morning she was carrying all these chapatis to the dogs of the to the street dogs and then what happened she carried several stale chapatis with her for the village dogs. Now my grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. Meri dadi ma hamesha mere sath school jati thi kyunki ye jo hum baat kar rahe hain hum pichle 100 saal pehle ki baat kar rahe hain to us waqt kya hote the school jo hote the wo temple ke se lage hue hote the to priest bhi wahan par aate the taught us the alphabet and the morning prayer hame alphabet sikhaye jate the morning prayer sikhaye jati thi for the children. Sat in the rows of the either side of the veranda singing the alphabets and the prayer in the chorus. बच्चे एक साथ chorus में बैठ जाते थे और वो chorus में वहाँ पर बैठकर क्या करते थे? एक साथ वो chorus में अपने जो भी उनका lesson होता था, whether it was mantra, whether it was poem, whether it was any kind of counting or different different kinds of chapters were there. So different different kinds of things and activity they were performing in unison. जैसे suppose अगर उनके सामने कोई मंत्र होता था, वो मंत्र भी एक साथ ही गाया करते थे. जैसे मंत्रों की अगर हम बात करें तो हम बात कर सकते हैं भोजन मंत्र की बात. जैसे भोजन मंत्र आप सभी को आता होगा, आपने अपने स्कूल में परफॉर्म किया होगा, नहीं परफॉर्म किया होगा तो मैं आपको बता देती हूँ. जैसे कि सहनावतु सहनो भुनक्तु सभी रियम करवावः तेजस्विनावधि तमस्तु मा विदिश्वर करवावः. तो इस तरीके से वो एक स्वर में यूनिसन होकर वो सभी लोग वहां पर इनको सिंगिंग किया करते थे. अब माय ग्रैंडमदर सैट इनसाइड रीड द स्क्रिप्चर्स एंड when he had both finished we would walk back together. This time the village dog would meet us at the temple door. They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. और उसके बाद जब मेरे chapter finish हो जाता था, मेरा lesson finish हो जाता था तो मैं दादी के साथ वापस लौटता था. हमारे साथ साथ जो street dog होते थे वो भी चलते थे गुर्राते हुए एक दूसरे से लड़ते हुए. क्यों? क्योंकि उन्हें पता था दादी उन्हें कुछ ना कुछ खाने के लिए दे दी. When my parents were comfortably settled in the city, अब खुशवंत सिंह कह रहे हैं ये first phase of उनके लाइफ है जिसमें वो दादी के साथ रह रहे हैं. दादी उनके साथ क्या-क्या एक्टिविटीज परफॉर्म कर रही है, किस तरीके से दादी से वो अटैच्ड है, आपने इसके बारे में जाना. अब सेकंड फेज शुरू होता है. व्हेन माय पेरेंट्स वर कंफर्टेबली सेटल्ड इन द सिटी दे सेंट फॉर अस. अब क्या हुआ, वो कंफर्टेबली सेटल हो गए और उन्होंने क्या किया, इन दोनों को भी शहर में बुला लिया. एंड दैट वाज द टर्निंग पॉइंट. अब ध्यान रखिएगा दैट वाज द टर्निंग पॉइंट. ये है वो टर्निंग पॉइंट जो स्टार्ट होता है यहां से उन दोनों की फ्रेंडशिप में. किसकी फ्रेंडशिप में? खुशवंत सिंह की और उनकी दादी की. ऑल्दो वी शेयर्ड द सेम रूम, हालांकि दोनों शहर आकर एक ही कमरे में रहते थे, बट माय ग्रैंडमदर नो लॉन्गर केम टू स्कूल विद मी. लेकिन अब यहाँ के जो स्कूल थे, शहर के जो स्कूल थे, वो ऐसे स्कूल नहीं थे जैसे गांव के स्कूल थे. आई यूज्ड टू गो to an English school in a motor in a motor bus. अब मैं motor bus में जाता था. There were no dogs in the street. कोई अब street में dogs नहीं दिखाई देते थे. And she took to feeding sparrow in the courtyard of city house. और वो क्या करती थी, she took to feeding sparrows in the courtyard. क्योंकि अब उस तरीके का culture जो village culture था वो वहाँ पर नहीं था, इसलिए दादी क्या करती थी, दादी अब courtyard में चिड़ियों को रोटियां खिलाया करती थी, उनको वो फीडिंग कराया करती थी. एज द इयर्स रोल्ड बाय वी सॉ लेस ऑफ ईच अदर. अब इस तरीके से कई साल गुजर गए जब हम लोगों ने एक दूसरे को लेस उन्हें कम देखा. क्यों देखा कि फॉर सम टाइम शी कंटिन्यूड टू वेक मी अप एंड गेट मी रेडी फॉर द स्कूल. कुछ समय तक तो उन्होंने मुझे सुबह जगाया, मेरे लिए उन्होंने सुबह की प्रिपरेशन की, लेकिन व्हेन आई केम बैक शी वुड आस्क, वो मुझसे पूछा करती थी कि बच्चे आज आपने क्या पढ़ा, व्हाट द टीचर हैड टॉट मी. आई tell her English word and little things of Western science and learning. Students, आप सभी जानते हैं कि हमारे आज के स्कूल में concept वही है, बस थोड़ा सा और ज़्यादा refine कर दिया गया है, उसको advance ले लिया गया है. तो वो tell her English words and little things of Western science के बारे में, learning के बारे में, the law of gravity के बारे में, arithmetics के principles के बारे में, the world being round, हमारे चारों तरफ जो संसार है यानी geography के बारे में सब कुछ सिखाया जाता था. This made her unhappy. इससे वो unhappy हो गई. She was sad. Why she was sad? Because she couldn't help me with my lesson. क्योंकि अब इन lessons में जो भी मैं पढ़ रहा था उसमें मेरी दादी मुझे हेल्प नहीं कर सकती थी. She did not believe the things they taught at the English school and was distressed that there was no teaching about God in the scriptures. And one day I announced that we were being given music lessons. She was disturbed too. Her music had lewd means indecent association. It was the monopoly of heralds. Heralds कहते हैं prostitute को and beggars and not meant for the gentle flock. She said nothing but her silence meant
disapproval, she really talked to me after that. And then उन्होंने फिर पूछा मुझसे कि और क्या पढ़ाते हैं, तो मैंने बताया कि हमें वहाँ पर म्यूजिक भी सिखाया जाता है. अब म्यूजिक जैसे ही उन्होंने सुना वो परेशान हो गए, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग अब से 100 साल पहले जो म्यूजिक होता था वो वर्क होता था भिखारियों का, क्योंकि भिखारी गीत गा गा कर क्या क्या करते थे, भीख मांगा करते थे. और हेरल्ड्स का काम होता था, हेरल्ड्स कहते हैं प्रोस्टिट्यूट को. शी बेयरली टॉक टू मी, इसके बाद दादी ने मुश्किल से ही मुझसे कभी बात की होगी, क्योंकि वो समझती थी जो स्टडी मैं स्कूल में जाकर, यहाँ पब्लिक स्कूल में जाकर या यहाँ पर शहर में आकर ले रहा हूँ, वो स्टडी उनके अकॉर्डिंग यूजलेस है. ओके, सेकंड फेज स्टार्ट हो चुका है टर्निंग पॉइंट से. नाउ वी कम टू द नेक्स्ट पैराग्राफ. व्हेन आई वेंट अप टू द यूनिवर्सिटी, अब वो बड़े हो गए खुशवंत सिंह, वो यूनिवर्सिटी गए. आई वॉज गिवन अ रूम ऑफ माई ओन, क्योंकि वो बड़े हो गए उनको एक सेपरेट रूम मिल गया. एंड द कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप वॉज स्नैप्ड. अब दोनों किसके बीच में, दादी यानी कि ग्रैंड मदर के बीच में और खुशवंत सिंह के बीच में जो उनकी कॉमन फ्रेंडशिप थी वो स्नैप्ड हो गई, वो फिनिश हो गई. माई ग्रैंड मदर एक्सेप्टेड हर सेक्युलरिज्म विद रेजिग्नेशन, और मेरी दादी ने सेक्युलरिज्म कहते हैं दिस स्टेट ऑफ बीइंग प्राइवेट, यानी कि अकेले में रहना, लोनलीनेस में रहना, उसको एक्सेप्ट कर लिया विद रेजिग्नेशन. शी रेयरली लेफ्ट हर स्पिनिंग व्हील टू टॉक टू एनीवन. अब वो क्या करती थी, क्योंकि उनके पास कुछ काम तो था नहीं, तो वो अपने स्पिनिंग व्हील को चलाती रहती थी. स्पिनिंग व्हील कहते हैं चरखे को, वो चरखा चलाती रहती थी, क्योंकि उस समय पर हमारे यहाँ पर लोग अपने हाथ का बना हुआ ही कपड़ा तैयार करते थे या पहनते थे या उसको इस्तेमाल करते थे. अब उनके तीन ही इंपॉर्टेंट काम रह गए थे, या तो वो इनऑडिएबल या ऑडिएबल किसी भी फॉर्म में प्रेयर करती थी, अपनी रोजरी को वो चांग करती रहती थी, और सेकंड वो स्पिनिंग करती रहती थी, वो व्हील को स्पिनिंग करती रहती थी, और थर्ड था कि वो स्पैरोज को क्या करती थी, फीडिंग कराया करती थी उनको छोटे छोटे टुकड़े चपाती के या जो कुछ भी, वट एवर शी वॉन्टेड टू प्रोवाइड दैम शी वॉज प्रोवाइडिंग दैम. एंड फ्रॉम सनराइज टू सनसेट शी सेड बाई हर व्हील स्पिनिंग एंड रेसाइटिंग प्रेयर्स. वो कुछ नहीं करती थी, वो चरखा काटती थी और केवल प्रेयर करती रहती थी भगवान से. एंड ओनली इन द आफ्टरनून शी रिलैक्स फॉर अ व्हाइल टू फीड द स्पैरोज. बस केवल दोपहर में थोड़ा सा स्पैरो को फीड करने के लिए वो रिलैक्स करती थी. व्हाइल शी सैट इन वरांडा ब्रेकिंग द ब्रेड इनटू लिटिल बिट्स. और वो छोटी छोटी ब्रेड के टुकड़े लेती थी और वो छोटे छोटे टुकड़े उनको डाल देती थी. तो हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स कलेक्टेड अराउंड हर क्रिएटिंग अ वॉटिएबल बेडलैम ऑफ चिरपिंग. और बहुत सारी सैकड़ों चिड़िया उनके पास आ जाती थी, वो चिरपिंग करती रहती थी. बेडलैम मींस कंफ्यूजन कमोशन, क्योंकि बहुत सारी जब चिड़िया आपके पास 100 चिड़िया आपके पास इकट्ठी हो जाएगी तो किस तरीके का एटमोसफेयर हो जाएगा, यू कैन कैलकुलेट. सो सम इवन सैट ऑन हर हेड, क्योंकि वो बहुत प्यार करती थी दादी के से, प्यार करती थी बर्ड्स से, बर्ड्स भी दादी से प्यार करती थी, क्योंकि वहाँ पर एक इंटरेक्शन, एक बिलीफ सिस्टम क्रिएट हो गया था. तो चिड़िया क्या करती थी, कोई दादी के कंधे पर जाकर बैठ जाती थी और कोई दादी के पास में जाकर बैठ जाती थी. स्माइल बट नेवर शूड, शूड कहते हैं जिसे हम मतलब प्यार में किसी को कह रहे हैं, किसी को डांट रहे हैं, किसी को रिव्यू कर रहे हैं, लेकिन वो उनको कभी नहीं डांटती थी. और डांटती भी थी तो प्यार में. इट्स यूज्ड टू बी द हैप्पीएस्ट हाफ आवर ऑफ द डे फॉर हर. वो सबसे ज्यादा खूबसूरत पल होते थे, हैप्पीएस्ट मोमेंट्स होते थे किसके लिए, दादी के लिए, क्योंकि दादी क्या करती थी, इस हाफ एन आवर में दादी अपना बहुत ही हैप्पीएस्ट एंड ग्लोरियस टाइम स्पेंड करती थी, क्योंकि कोई था जो उनके साथ था लगातार. क्योंकि अगर हम देखें रिलेशनशिप की, तो जो हमारे खुशवंत सिंह है वो भी ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर सकते क्योंकि वो कॉलेज जाने लगे हैं, और घर में और जो मेंबर्स होते हैं उन सभी के पास अपने अपने पर्सनल कुछ ना कुछ इंडिविजुअल एक्टिविटीज होती हैं. अब दादी के पास कौन रह गया इंटरेक्शन करने के लिए, बेसिकली उनकी स्पैरोज. इसलिए वो स्पैरोज के साथ में जब टाइम स्पेंड करती हैं तो शी फील्स वेरी हैप्पी. एंड सो नाउ वी कम टू द नेक्स्ट लाइन. व्हेन आई डिसाइडेड टू गो अब्रॉड फॉर फर्दर स्टडी आई वाज श्योर माय ग्रैंडमदर वुड बी अपसेट. आई वुड बी अवे फॉर 5 years एंड एट हर एज वन कुड नेवर टेल बट माय ग्रैंडमदर कुड. ओके, अब क्या हुआ, वो फर्दर स्टडीज के लिए यानी 5 साल के लिए उन्हें हायर स्टडी के लिए अब्रॉड जाना था. अब ये बहुत टिपिकल वर्क हो गया था क्योंकि दादी ऑलरेडी पहले बहुत बुरी थी, तो खुशवंत सिंह ये सोच रहे थे कि दादी अब क्या करेंगी, दादी शायद इस चीज को लाइक नहीं करेंगी, कहेंगी मत जाओ या एनी काइंड ऑफ डिस्टर्बेंस और केओटिक कंडीशन कुड बी प्रेजेंटेड ओवर देयर. बट ही फाउंड दैट हर दैट हिज ग्रेनी शी वाज एब्सोल्युटली और ट्रेमेंडसली शी वाज अ ब्रेव लेडी शी डिड से इवन अ सिंगल वर्ड. और उन्होंने क्या कहा, बस कुछ नहीं कहा, वो स्टेशन पर आए, स्टेशन पर आकर उन्हें सी ऑफ करके गए, उनके माथे पर उन्होंने उनको किस किया और कहा कि ठीक है इट्स ओके एंड नथिंग एंड नो वर्ड ऑफ सेपरेशन एंड रिजेक्शन वाज प्रोनाउंस्ड बाय द ग्रैंडमदर. सो दैट वाज आल्सो अ वेरी डिफरेंट पिक्चर ऑफ ग्रैनी व्हिच हैज बीन प्रोवाइडेड बाय आवर राइटर खुशवंत सिंह हियर. सो नाउ आई एम रीडिंग एंड यू विल गेट द
calculation of this statement. But my grandmother put, she was not even sentimental. She came to meet me at the railway station but did not talk or show any emotion. Her lips moved in prayer. Her mind was lost in prayer. Her fingers were busy telling the beads of the rosary. Silently she kissed my forehead, and when I left, I cherished the moist kehte nami ko imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. Ab Khushwant Singh ko ye laga kyunki dadi already bahut boodhi hai aur ab wo 5 saal baad aayi hai aur dadi se ab wo mil rahe hain, shayad unka aakhri sparsh hai jo unhe mila hai, shayad unka aakhri aashirwad hai jo unhe mila hai. So but that was not so, lekin abhi kafi nahi tha. After 5 years I came back home and was met by her at the station. 5 saal baad main wapas aaya, dadi se station par mila. She did not look a day older. वो एक भी दिन बड़ी नहीं दिखाई दे रही थी, यानी पिछले 20-25 सालों से हमारे खुशवंत सिंह को उनकी दादी जो है वो सेम स्टेज पर दिखाई दे रही हैं। She still had no time for words. अब भी उनके पास कोई शब्द नहीं थे. हम कह सकते हैं जब हम बहुत खुश होते हैं, जब हम बहुत दुखी होते हैं तो हम स्पीचलेस हो जाते हैं, हमें समझ नहीं आता हमें क्या कहना चाहिए. यही कंडीशन थी दादी की. एंड व्हाइल शी क्लैप्स मी इन हर आर्म्स, उन्होंने मुझे अपनी बाजुओं में जकड़ लिया. आई कुड हियर हर रिसाइटिंग हर प्रेयर, और अब भी मुझे उनकी प्रार्थनाएं सुनाई दे रही थी. इवन ऑन द फर्स्ट डे ऑफ माई अराइवल हर हैप्पीएस्ट मोमेंट वर विद हर स्पैरोज whom she fed longer and frivolous review. और वो उन्हें नॉन सीरियसली frivolous review का मीनिंग है नॉन सीरियसली, वो उनको डांट रही थी. अच्छा जैसे कह देते हैं अच्छा तुम यहाँ बैठी हो चलो उठो यहाँ से, किसे कह रही थी वो बर्ड्स को कह रही थी. इन द इवनिंग अ चेंज केम, उसी शाम को एक थोड़ा सा चेंज आया दादी की पर्सनालिटी में. क्या आया? शी डिड नॉट प्रे, उन्होंने प्रार्थना नहीं की. शी कलेक्टेड द वुमेन ऑफ द नेबरहुड, पड़ोस की स्त्रियों को उन्होंने इकट्ठा किया, बंदस को इकट्ठा किया. एंड गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना ड्रम या ढोलक जिसे हम कह सकते हैं उन्होंने ली. एंड स्टार्टेड टू सिंग, और उन्होंने गीत गाना शुरू कर दिया. एंड फॉर सेवरल आवर्स शी थंपेड द सेकिंग, सेकिंग का कहते हैं सिंकिंग, बिकमिंग लूज इन ही. घंटों तक वो गाती नहीं जब तक कि वो सिंकिंग पोजीशन में नहीं आ गई. स्किन्स ऑफ डिलैपिडेटेड ड्रम, और जो आपका ये जो ड्रम था उसकी स्किन कैसी हो गई थी, डिसअपीयर हो गई थी, वॉर्न आउट हो गई थी. डिलैपिडेटेड कहते हैं इन डिसअपीयर रिपेयर को एंड वॉर्न आउट को. एंड सेंग ऑफ द होमकमिंग ऑफ वॉरियर्स, और वो गीत गा रही थी जैसे योद्धा अपनी जंग पर जाते हैं और वहां से सैनिक जब कोई जंग जीत कराते हैं, यानी कि कोई युद्ध जीत कराते हैं, तो उस समय उनके लिए जो गीत गाए जाते हैं वो इस तरीके के गीत गा रही थी. एंड देन वी हैड टू पर्सुएड हर टू स्टूप टू अवॉइड आवर ओवरस्ट्रेनिंग, लेकिन हमें उन्हें बचाना था कि उनके ऊपर ज्यादा प्रेशर ना आ जाए. इसलिए दैट वाज द फर्स्ट टाइम सिंस आई हैड नोन हर दैट शी डिड नॉट प्रे, मैंने पहले दिन देखा उस दिन दादी ने प्रेयर नहीं की. द नेक्स्ट मॉर्निंग शी वाज टेकन इल, और अगली सुबह क्या हुआ, वो बीमार पड़ गई. एंड इट वाज अ माइल्ड fever, the doctor told us that it would go, but my grandmother thought differently. She told us that her end was near. She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to prayer, she was not going to waste any more time talking to us. Lekin dadi ne ye kaha ki unko fever aaya, doctor aaya, doctor ne kaha ki fever chala jayega, lekin fever kya hua, unka fever nahi gaya. Aur uske sorry उनका फीवर नहीं गया. यस, और दादी ने कहा कि उनकी लास्ट फेज है और वो अपना टाइम स्पेंड नहीं करेंगी. हमने उनको प्रोटेस्टेड भी किया कि दादी आप ऐसा मत कीजिएगा, लेकिन उन्होंने उन सब बातों को इग्नोर किया. और उसके बाद धीरे से बेड पर उनकी प्रेयर जो कुछ चल रही थी, उनके जो बीड्स थे वो नीचे गिर गए, और उसके बाद में दादी के जो कोट थे वो बंद हो गए और उन्होंने गाना गाना या प्रेयर करना बंद कर दिया. एक्चुअली वो मर चुकी थी. सो यू जस्ट विल टेक द रीडिंग ऑफ दिस पैराग्राफ एंड आई थिंक इट्स वेरी सिंपल. वी प्रोटेक्टेड बट शी इग्नोर्ड आवर प्रोटेस्ट. शी ले पीसफुली इन बेड प्रेइंग एंड टेलिंग हर बीड्स इवन बिफोर वी कुड सस्पेक्ट. हर लिप्स स्टॉप मूविंग इन द रोजरी, फेल फ्रॉम हर लाइफलेस फिंगर. अ पीसफुल पैलर स्प्रेड ऑन हर फेस एंड वी नो दैट शी वाज डेड. We lifted her from the bed and as it customary, हम जानते हैं हिंदू धर्म में क्या होता है कि हम डेड बॉडी को बेड से उठा देते हैं, तो उन्हें भी कस्टमरी उठाकर नीचे ग्राउंड पर रख दिया गया. एंड कवर्ड हर विद अ रेड शॉल, लाल कफन से उन्हें ढक दिया गया. आफ्टर अ फ्यू आवर्स ऑफ मॉर्निंग वी लेफ्ट हर अलोन टू मेक अरेंजमेंट फॉर हर फ्यूनरल. इन द इवनिंग वी वेंट टू हर रूम विद अ क्रूड स्ट्रेचर टू टेक हर टू द क्रीमेटेड. उसके बाद शाम को हम उनकी डेड बॉडी को ले गए क्रीमेशन के लिए. एंड द सन वाज सेटिंग एंड ही हैड लाइट हर रूम एंड वरांडा विद अ ब्लेज ऑफ गोल्डन लाइट. We stopped halfway the country yard all over the veranda and in her room right up to the where she lay dead and stiff wrapped in the red shawl. Thousands of sparrows sat scattered on the floor and there was no chirping. We felt
sorry for the birds and my mother fetched some bread for them. She broke it into little crumbs in the way my grandmother used to and throw it to them. The sparrows took no notice of the bird when we carried my grandmother corpse off. They flew away quietly. Next morning the sweeper set the bread crumbs into the dustbin. And शाम को जब उनकी डेड बॉडी को वहां से उठा कर ले जाया गया तो बहुत सारी चिड़ियाएं उनको लास्ट में श्रद्धांजलि देने के लिए आई. मेरी मदर ने थोड़ी सी उनको ब्रेड डाली ताकि वो खा ले, लेकिन उन्होंने ब्रेड नहीं खाई. और जब दादी की अर्थी को उठाकर ले जाया गया, डेड बॉडी को उठाकर ले जाया गया, वो भी साइलेंटली वहां से चली गई. और सारे जो ब्रेड पीस थे वो सुबह नेक्स्ट मॉर्निंग स्वीपर्स ने वहां से हटा दिए. सो नाउ दैट्स ऑल, द चैप्टर हैज बीन फिनिश्ड स्टूडेंट. एंड ऑन द माय नेक्स्ट टर्न आई विल डिस्कस अनदर नेक्स्ट चैप्टर फ्रॉम हार्लेम. ओके, बाय बाय.